विधानसभा सत्र से ठीक पहले हरियाणा रोडवेज ज्वाइंट एक्शन कमेटी ने सभी विपक्षी पार्टियों से मिलकर विधानसभा में रोडवेज कर्मचारियों के मुद्दों को पुरजोर तरीके से उठाने की मांग की है, जिसके लिए यूनियन नेताओं ने सभी विपक्षी नेताओं को ज्ञापन सौंपा। वहीं रोडवेज कर्मचारियों ने हड़ताल के दौरान की गई कार्रवाई की अंग्रेजी हुकूमत से तुलना करते हुए 10 तारीख को काला दिवस के रूप में मनाने का ऐलान भी किया। साथ ही रोडवेज कर्मचारियों ने एसीएस धनपत का तबादला करवाने की भी मांग रखी है कि क्या जरूरत पड़ गई थी जब सरकार ने एस्मा जैसा काला कानून लगा ही दिया था, तो गिरफ्तारी, लाठीचार्ज, इनकी क्या जरूरत पड़ गई थी। ऐसा तो कभी अंग्रेजों ने भी नहीं किया। हम बताना चाहते हैं आपके माध्यम से, रोडवेज के कर्मचारी में इतना गुस्सा है, जो कर्मचारियों के साथ जो अत्याचार किया है उसको लेकर के ज्वाइंट एक्शन कमेटी पहले से भी ज़्यादा मजबूती से और रोडवेज का कर्मचारी पहले से भी ज़्यादा हौसले में आकर के इस बीजेपी की सरकार के सामने बिल्कुल आंदोलन में हमेशा रहेगा। और 10 तारीख को हमने फैसला लिया है कि काला दिवस के रूप में हम मनाएंगे पूरे प्रदेश के अंदर और इस सरकार को झुका करके छोड़ेंगे। वहीं पूर्व सीएम भूपेंद्र हुड्डा ने रोडवेज कर्मचारियों का समर्थन करते हुए विधानसभा में पुरजोर तरीके से आवाज उठाने की बात कही। देखिए, हम तो 10 साल हमारी सरकार रही, कभी एस्मा लगाने की नौबत नहीं आई हमारे। अभी एस्मा लगाना और जबरदस्ती किस तरह हो रहा है, इससे समस्या का हल नहीं होता। सरकार को चाहिए कर्मचारियों से बैठकर बातचीत के द्वारा हल निकालें और उनकी समस्याओं का समाधान करें। आप विधानसभा में आवाज उठाएंगे इनकी सर? उठाएंगे, क्यों नहीं, हम उनके साथ हैं। आपको बता दें कि रोडवेज कर्मचारियों ने अपनी मांगों को लेकर 5 सितंबर से प्रदेशव्यापी हड़ताल की थी, जहां सरकार ने रोडवेज कर्मचारियों पर कार्रवाई करते हुए करीब 450 कर्मचारियों की गिरफ्तारी की थी। साथ ही करीब 160 लोगों की गिरफ्तारी की गई थी। अब देखना होगा कि विधानसभा में रोडवेज कर्मचारियों का मुद्दा कितना गर्माता है। चंडीगढ़ से सज्जन चौधरी, पंजाब केसरी टीवी।